अजान की आवाज पर कितनी दुकानें बंद होती हैं, अजान की आवाज पर कितने मस्जिद की तरफ कदम उठते हैं, औरत को देखकर कितने नौजवानों की नजर नीचे जाती है, मौसीकी की सुरतान पर कितने हैं जो कान बंद कर लेते हैं, माँ बाप के आगे कौन है जो सर झुकाते हैं। जब ये सब कुछ नहीं हो रहा तो ऊपर वाला नाराज हो चुका है। अब वो चाहे अमेरिका को इस्तेमाल कर ले, चाहे वो हिंदू को इस्तेमाल कर ले, चाहे यहूदी और सिख को इस्तेमाल कर ले, चाहे वो जमीन को इस्तेमाल करे, चाहे हवाओं को इस्तेमाल करे, चाहे पानियों को सुनामी के नाम से इस्तेमाल करे, चाहे हवाओं के झक्कड़ से वो सरसर को इस्तेमाल करे या आसिफ और कासिफ को इस्तेमाल करे, वो अल्लाह है, वो अल्लाह है।